आपकी खांसी, आपका जुकाम लंबे समय से ठीक नहीं हो पा रहा है, तो एक कमाल का योग बताता हूँ, आप उसको अपना के देखिए। तालिस पत्र लीजिए 1 ग्राम, दालचीनी लीजिए 1 ग्राम, सौंठ लीजिए 0.5 ग्राम, उसके बाद वासा पत्ता लेकर उसको सुखाकर चूर्ण बनाकर उसको 1 ग्राम लीजिए। इस पूरे कॉम्बिनेशन को शहद के साथ, शहद की मात्रा उतनी रखनी है जितने से पेस्ट बन जाए, शहद के साथ पेस्ट बनाइए और इसको सुबह शाम चाटना शुरू करिए, कमाल के रिजल्ट आएंगे।